में अहम योगदान दे रही है भारतीय रेल। आपको बता दें कि भारतीय रेल खेलों को हमेशा से प्रोत्साहन देती आई है। यही वजह है कि अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय स्तर पर भारतीय रेल के खिलाड़ियों ने खूब नाम भी कमाया है और देश का गौरव भी बहुत बढ़ाया है। भारतीय रेल हॉकी से लेकर कुश्ती, एथलेटिक्स और दूसरे ओलंपिक खेलों समेत 29 खेलों में और उनके खिलाड़ियों को प्रोत्साहन कर रही है। रेलवे के खिलाड़ियों ने हर स्तर पर और ओलंपिक जैसे बड़े टूर्नामेंट में भारत को कई गोल्ड, सिल्वर और कांस्य पदक दिलाने में तथा उनकी उपलब्धियों में अर्जित कराने में भारतीय रेल की एक अहम भूमिका रही है। ये थी इस वक्त की एक बड़ी खबर। ऐसी खबरों की जानकारी के लिए आप बने रहें हमारे साथ और देखते रहें हमारा।